Hello student, welcome to e-learning. I'm Alok in front of you with the second poem of your syllabus, that is Oh, I Wish I'd Look After Me Teeth by Pam Iris. Now the introduction of the poem. The poetess Pam Iris regrets neglecting her teeth in the poem. Is kavita mein kavitri regret karti hai ki usne apne teeth ko neglect kiya. She actually first did not realize the danger awaiting her. उसने पहले रियलाइज नहीं किया था कि जो खतरा वो झेलने वाली है विथ नो नॉलेज ऑफ द पर्ल्स इन द एंड द डेंजर क्योंकि उसे इसकी नॉलेज नहीं थी शी कंटिन्यूड टू डिवोर ऑल द स्वीट स्टफ वो तो लगातार मीठी चीजें खाती रहती थी बट लेटर लेकिन बाद में रिग्रेट हर हैबिट्स उसे अपनी हैबिट से रिग्रेट करना पड़ता है विच लेड टू द टूथ डिके जिसकी वजह से टूथ डिके होता है कैविटीज हो जाती हैं कैप्स एंड टूथ फिलिंग जैसी प्रॉब्लम से उसे गुजरना पड़ता है शी विशेस वे आशा करती है दैट शी हैड बेटर कंट्रोल ऑन हरसेल्फ एट लीस्ट एट द टाइम व्हेन शी हैड मोर टीथ कि कम से कम उसने तब कंट्रोल करा होता जब उसके दांत थे एंड फिलिंग्स बट कुडंट कंट्रोल हर बैड हैबिट्स कि अब वो अपनी हैबिट्स को कंट्रोल नहीं कर पाई और उसे इस प्रॉब्लम से फिलिंग की प्रॉब्लम से गुजरना पड़ रहा है फिलिंग करवानी पड़ रही है द चाइल्ड आल्सो सेज दैट शी वाज आस्क्ड टू ब्रश बच्चा ये भी कहता है कि उसे ब्रश करने के लिए कहा जाता है हर टीथ एट नाइट रात में बट जस्ट प्रिटेंड टू डू सो एंड शी थॉट दैट शी हैड फूल्ड एंड चीटेड हर पेरेंट वो कहती कि उसने ऐसा कर लिया है और उसे लगता जैसे उसके पेरेंट्स को वो चीट कर रही है But didn't realize, लेकिन वो ये realize नहीं करती थी that she was cheating herself, कि वो parents को नहीं, बल्कि खुद को cheat कर रही है. And she also realized that how she had mocked her mother. वो ये realize करती है कि कैसे वो अपनी माँ के ऊपर mock करती थी, मजाक उड़ाती थी, उसके false teeth को लेकर, उसके नकली दांतों को लेकर earlier, पहले. And now she had become an item of mockery herself. और आज वो खुद उस मजाक का एक हिस्सा बन गई है सीन्स शी एट टू मेनी स्वीट हालांकि उसने जब बहुत सारी मिठाइयां खाई हैं हैज टू विजिट द डेंटिस्ट और जिसकी वजह से अब उसे डेंटिस्ट को विजिट करना पड़ रहा है फ्रीक्वेंटली लगातार एंड टू बियर द पेन ऑफ ड्रिलिंग एंड इंजेक्शन और उस ड्रिलिंग का और उस इंजेक्शन के दर्द को उसे झेलना पड़ रहा है व्हाइल लाइंग इन द डेंटिस्ट चेयर और डेंटिस्ट की चेयर पर लेटे लेटे शी वुड कीप लुकिंग अप वो ऊपर देखती रहती है मिजरेबली असहाय परिस्थिति में एट द नोज ऑफ द डेंटिस्ट और डेंटिस्ट की नाक को नाउ पोएटेस फील सॉरी द पोएटेस हैड एक्चुअली ईटन ऑल सॉर्ट्स ऑफ डिलीशियस एंड टेस्टी स्वीट्स कवित्री ने हर तरह की वो स्वादिष्ट मिठाइयों को खाया था एंड कैंडीज को खाया था ऑल द टाइम हर समय वो खाती थी which resulted into tooth decay, जिसकी वजह से उसके दांत खराब हो गए, cavities हो गई, and tooth filling कराने पड़े. Now she feels sorry for neglecting the care of the teeth, और अब वो इसके लिए पछताती है कि उसने अपने दांतों की देखभाल क्यों नहीं करी, दांतों को neglect क्यों किया. Now she wishes, और अब वो आशा करती है that if she would have look after the teeth. कि अगर उसने अपने दांतों की ठीक से देखभाल की होती द पेन कुड हैव बीन अवर्टेड उस दर्द को वो हटा सकती थी दूर कर सकती थी शी सेड और वो कहती है दैट शी एट लॉट्स ऑफ टॉफीज कि उसने बहुत सारी टॉफियां खाई हैं स्वीट्स खाई है एंड गॉब स्टॉपर्स खाया है एंड शरबत पिए हैं एंड डिड नॉट पे अटेंशन टू हर फॉलिंग टीथ और उसने अपने टूटते हुए दांतों पर ध्यान नहीं दिया शी विश्ड और वो आशा करती है that she would then have purchased something different from these sweets and candies. कि इन sweets और candies के बदले उसने कुछ और खरीदा होता, तो आज उसके दांतों में ये problem नहीं होती. Regret for avoiding proper brushing. और वो proper brushing के लिए भी regret करती है. She never gave up sweets. उसने कभी भी मिठाइयों को नहीं छोड़ा. तो she brushed her teeth. हालांकि वो अपने दांतों को brush करती थी. She could not control her taste. अपने टेस्ट बड्स को वो कंट्रोल नहीं कर पाई बट लेटर हर कॉन्शियसनेस गेट हर्ट अब उसकी कॉन्शियसनेस जो थे वो हर्ट होते हैं नाउ शी रिग्रेट फॉर अवॉइडिंग प्रॉपर ब्रशिंग अब वो प्रॉपर ब्रशिंग ना करने के लिए भी रिग्रेट करती है और फर टीथ
She says, वो कहती है that every night, हर एक रात को she would flash the toothpaste. हर बार वो toothpaste को flash करती, her parents को दिखाती अपने, and she would do this to show them. वो ऐसा इसलिए करती उनको बताने के लिए that she was going to brush her teeth. कि वो अपने दांत ब्रश करने जा रही है. And then very late at night, और बहुत इतना late रात में, she would just move the brush hurriedly. जल्दी जल्दी ब्रशों को घुमाती up and down, ऊपर नीचे her teeth अपने दांत के. It didn't seem to her worthwhile brushing her teeth. ये बिल्कुल ऐसा था जो बेकार ना ब्रश करने की तरह ही था. She thought, वो सोचती that instead of wasting her time, कि उसके ये time waste हो रहा है on brushing her teeth, she would bite in a candy. कि इससे अच्छा ब्रश करने से, वेस्ट करने से, टाइम से तो अच्छा है कि वो कैंडी खाए. The poetess now regret. अब poetess लेखिका जो है वो रिग्रेट करती है इस सब बातों को. This saying कहते हुए that she would have thrown away all her sherbets. कि वो अपनी सब उन मीठी गोलियों को फेंक देगी. If she had known, अगर उसे पता होता, she was only paying the way to the cavities. कि इन कैंडीज के जरिए, इन शरबत कैंडीज के जरिए वो सिर्फ कैविटीज को बुलावा दे रही है एंड डिके और दांत सड़ रहे हैं. She never knew that she would be subjected to fillings. उसे नहीं मालूम था कि इसकी वजह से उसे फिलिंग्स करवानी पड़ेगी, इंजेक्शन लगवाने पड़ेंगे एंड इवन ड्रिलिंग करानी पड़ेगी. द पोइटेस हैड टू पे द प्राइस ऑफ ईटिंग टॉफी. और इन टॉफियों को खाने के लिए उसे उसका प्राइस पे करना पड़ता है एंड कैंडीज के लिए एक्सेसिवली. Since she ate too many sweets, हालांकि जबकि उसने बहुत सारी मिठाइयाँ खाई थी, and she had eventually to lie in the dentist chair, और इसलिए अब वो डेंटिस्ट की चेयर के ऊपर पड़ी हुई थी. And while lying there, और वहाँ लेटे लेटे, she would keep looking up miserably, और वो लगातार ऊपर देखती है असहाय परिस्थिति में at the nose of the dentist, और डेंटिस्ट की नाक को. While the dentist drill, जबकि वो जो डेंटिस्ट है वो ड्रिल कर रहा होता है, went digging into ones of her molar, अपने खान को करते हुए, the dentist would say, और डेंटिस्ट ये कहता है, amalgam has to be filled into the two of them, कि दो में तो उसको फिल अप कर दिया गया है. Her mother had false teeth, उसकी माँ के नकली दांत थे, which she would put sometime in a glass of water, कई बार वो एक कांच ग्लास, पानी के ग्लास में उनको निकाल के रखती थी. On seeing bubbles coming up, जब वो देखती कि bubbles बुलबुले ऊपर आ रहे हैं in the water, she would laugh, वो हंसती थी. But now she realized her bitter fact, और अब उसे ये कड़वा सच अपना सहना पड़ रहा था. She had realized, और उसने realize किया that those false teeth are in fact, कि वो जो झूठे दांत थे वो एक हकीकत थे, calling her, जो उसे बुला रहे थे. In other words, और दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, she realized that very soon, और जल्दी उसे वो रियलाइज हो गया, she too, कि वो भी will have false teeth, कि उसके भी अब नकली दांत होंगे, because the natural teeth are all decayed, क्योंकि जो असली दांत थे वो सारे तो सड़ चुके हैं and gone, और टूट चुके हैं. so she regrets, और इसलिए वो regret करती है that she should have looked after her teeth, कि काश उसने अपने दांतों की देखभाल की होती. this was a summary of your poem, oh I wished I looked after me teeth by Palmeris. If you like the poem, press the like button and subscribe to the channel. Thank you.